देखो सभी ओल्ड प्लेयर्स ओल्ड पिक को पसंद करते हैं और ओल्ड पिक को रिटर्न लाने के लिए ना जाने क्या क्या करते हैं। वहीं अगर अभी की बात करें तो अभी के टाइम पे सबसे ज्यादा बंदे न्यू पिक पे ही लैंड करते हैं। अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि ऑडियंस पसंद किसे करती है। अगर ओल्ड पिक को पसंद करती है तो बंदे न्यू पिक पे लैंड क्यों करते हैं, और अगर न्यू पिक को पसंद करते हैं तो ओल्ड पिक को रिटर्न क्यों लाना चाहते हैं। देखो ये वीडियो मैं इसीलिए बना रहा हूँ ताकि मुझे पता चल सके कि ऑडियंस किसे सबसे ज्यादा पसंद करती है। तो अगर तुम्हें ओल्ड पिक अच्छा लगता है तो कमेंट में रेड हार्ट दो, और अगर तुम्हें न्यू पिक अच्छा लगता है तो कमेंट में ब्लू हार्ट दो। जिसके सबसे ज्यादा कमेंट होंगे नेक्स्ट रील उसी के ऊपर होगा।